करते हैं अगर हमें टॉपिक की, तो वी हैव सीन लोड कर्व, लोड ड्यूरेशन कर्व, एंड वी आल्सो सीन द एवरेज लोड एंड द न्यूमेरिकल्स रिलेटेड टू इट. नाउ इट्स टाइम टू डू द homework also. When you're referring this content from the textbook, or we can see the reference book in VK Mehta, you can see that there is a different types of load, different types of load which is given on our different power plants is calculated, and it is given optimum efficiency. That is what we are looking for. तो अभी हमें देखना है सिलेक्शन एंड सिलेक्शन ऑफ साइज एंड नंबर ऑफ जनरेटर्स ऑन बेसिस ऑफ द लोड. नाउ वी आर गोइंग टू डू दैट. सो दैट टाइम आवर लोड ड्यूरेशन कर्व विल हेल्प यू टू गेट द एग्जैक्ट अमाउंट ऑफ द लोड विच इज अवेलेबल फॉर हाउ मेनी नंबर ऑफ आवर्स. एंड अकॉर्डिंग टू द नंबर ऑफ आवर्स, मोर द नंबर ऑफ आवर्स, यू विल बी गेटिंग अ कॉन्स्टेंट लोड. ओके, सो लेट्स सी. वी हैव सीन द टाइप्स ऑफ लोड. We have seen the diversity factor as well. Give me a moment. Okay, so there is some continuous something going on. So anyways, we need to focus. Okay. I need to focus rather. So we are going to see the, today we are going to see how we are going to select the size and number of generators. Okay, let's see that. Selection of generating units. Is it visible now? So when we talk about the selection of generating units, what we are going to talk is, whenever we say a thermal power plant or a hydro power plant, there is not a single unit which is adding the overall generation capacity. ऐसा नहीं होता है, but आपका छोटे छोटे units रहते हैं जिसमें जितने नंबर ऑफ जनरेटर्स है उतने नंबर ऑफ यूनिट्स आपके पावर स्टेशन में होते हैं. एंड अकॉर्डिंगली दैट हाउ मेनी जनरेटर्स वी शुड सिलेक्ट, व्हाट इज द कैपेसिटी ऑफ दैट ईच जनरेटर शुड बी, तो ये सारी चीजें हमें देखना जरूरी होता है. एंड हाउ द लोड कर्व एंड द लोड ड्यूरेशन कर्व इज बेसिकली हेल्पिंग अस टू डिसाइड दिस नंबर ऑफ जनरेटिंग स्टेशंस एंड नंबर ऑफ द साइज ऑफ ईच जनरेटर्स. That is what we are going to look today. So the load on a power station is a seldom constant and it varies from time to time, and obviously a single generator unit will not be an economical proposition to meet its varying load. So if there is a varying load, we can consider that there will be an changing efficiency, or we can say the less efficiency if we comparing a single generator with a higher loading on that generator. Like yesterday also I was discussing about that. कि अगर आपका जो अल्टरनेटर है या आपका जनरेटर है वो अगर आपने 80% या 85% या 100% लोड पे अगर आप वो काम कर रहा है तो उसका इफिशियंसी ज्यादा होगा. व्हाट एवर द अमाउंट ऑफ कोल विच यू हैव बर्न देयर, वो ऑल कोल इज कन्वर्टेड इनटू इलेक्ट्रिसिटी एंड इट इज ऑल्सो गिविंग यू द मनी आउट ऑफ इट. सो दैट्स वाई वी आर कंसिडरिंग दिस लोड कर्व्स, एंड द लोड कर्व्स आर अल्टीमेटली गिविंग अस द वैल्यू फॉर अवर हायर इफिशियंसी व्हेन वी हैव द डिफरेंट नंबर ऑफ, और वी कैन से मोर नंबर ऑफ जनरेटिंग स्टेशंस विद द डिफरेंट यूनिट्स. ओके, नो यूनिट्स इज लाइक वन पीजी सेट और वन टर्बाइन जनरेटर सेट इज कंसिडर्ड एज वन सिंगल यूनिट. ओके, सो लेट्स सी. सो It is because a single unit will have a very poor efficiency during the periods of light load on the power station, and therefore in actual practice a number of generating units of different sizes are installed in a power station. The selection of the number and sizes of the unit is decided from the annual load curve of the station. Now what do you mean by that? When we have the load curve for a complete year, we understood that the plant will be having a X amount of units generated throughout the year, and then how much is variable component and how much is a constant component, that we are going to understand. So the number and size of the units are selected in a such a way that they are correctly fit at the station load curve. So if the station load curve is understood properly, then we can create a proper combination of sizes and number of our units. Like you can see in this graph, this is a basically load curve for a complete day, one day, and this is the average load curve for throughout the year. It means
पूरे साल का अगर हमने एवरेज निकाला तो कुछ इस तरह से हमारा डेली लोड कर्व जो है वो होता है. नाउ द 24 आवर्स सम एक्स और सम अमाउंट ऑफ लोड विल बी देयर व्हिच इज कंटिन्यूअस इन नेचर एंड दैट इज शोन एट द बॉटम साइड ऑफ द ग्राफ. ये ग्राफ में जो आपको बॉटम एरिया दिख रहा है, कैन यू सी दैट? जस्ट टाइप यस इन द चैट बॉक्स सो दैट आई कैन अंडरस्टैंड यू आर इन लाइन विद दिस. सो दिस वन पार्ट इज बेसिकली the constant load or we can say base load, and we have different peak like peak 2, peak 3, and for some amount like 300 megawatt and above we require an additional power, but that is only for some small duration. So we will be having a combination of 3 units in one power station instead of having a one सिंगल यूनिट ऑफ 500 मेगावाट कैपेसिटी. ये समझ में आया क्या आपको? 500 मेगावाट का एक सिंगल यूनिट होने के बजाय हम क्या कर रहे हैं, एक यूनिट बना रहे हैं 150 मेगावाट का, दूसरा बना रहे हैं 150 मेगावाट का, और जो तीसरा है वो बना रहे हैं 200 मेगावाट का. अब ये कैसे पता चला? 250 मेगावाट का. तो ये कैसे पता चला? यहाँ पर देखो लोड कर्व में आप 100 तक देखेंगे, 100 एंड 200 के बीच में लाइक दिस इज अ वन यूनिट जो हमारा बेस लोड यूनिट की तरह काम करेगा. सिमिलर कैपेसिटी का सेकेंड यूनिट भी है बट दैट इज ऑपरेटिंग ओनली फॉर द पीक लोड कंडीशन. बाकी समय वो बंद रहेगा तो भी चलेगा. वो बंद रहेगा मतलब उसका कैपेसिटी पूरा जीरो हो जाएगा. जीरो हो गया मतलब दैट इंस्ट्रूमेंट और दैट डिवाइसेस आर कम्प्लीटली ऑफ. तो उसका इफिशियंसी का कोई इशू नहीं है ड्यूरिंग द रेस्ट ऑफ द डे पीरियड. एंड जो थर्ड यूनिट है और थर्ड यूनिट से आने वाला जो इलेक्ट्रिसिटी है दैट विल बी फॉर द पीक डिमांड. तो मैक्सिमम रेवेन्यू भी वहां से आएगा और वो उस समय पर ही सिर्फ हम चलाएंगे. वेयर you can use a gas turbine power plant there at this location or you can have a hydro plant there, but in the bottom or we can say the unit number 1 has to be a thermal or jahan par hame zyada variation karna allowed nahi hai aisa jo unit hai wo aapka unit number 1 hota hai because it is called as a base load plant. Okay, base load plant hai unit number 1 aur unit number 3 is a peak load plant. Okay, आई होप ये पॉइंट यहाँ तक समझ में आया. आपको इसका एक स्क्रीनशॉट लेके रखिए या फिर ये डायग्राम जो है आपको फिगर 3.11 या आपको टेक्स्ट बुक में देख के आपके नोटबुक पे ड्रॉ करके रखना है. दिस ग्राफ इज वेरी मच इम्पोर्टेंट एंड सेम टाइप ऑफ ग्राफ यू नीड टू ड्रॉ व्हेन यू आर सॉल्विंग द न्यूमेरिकल्स. ओके, परफेक्ट. आगे बढ़ते हैं. नाउ उसका डिस्क्रिप्शन दिया है यूनिट नंबर 1 कब यूज होगा. From midnight 12 to morning 7 o'clock तक use होगा. After that 7 to 12 noon unit 2 is in also operation. So 1 and 2 both are in operation. From 12 to 2 unit 2 is stop. Only unit 1 is operating. तो ये आप graph देख के भी आसानी से समझ सकते हो. Okay, I hope so, right? आप graph देख के ये जो information यहाँ पे दी गई है लिखित स्वरूप में उसे आप समझ सकते हो. Do you agree with me or not? Hello. ये जो टाइम और यूनिट्स इन ऑपरेशन जो लिखा है ये जो इंफॉर्मेशन है दैट इंफॉर्मेशन इज टेकन फ्रॉम द ग्राफ. ग्राफ पे देखिए आप 12 बजे से सुबह 7 बजे तक यूनिट 1 चालू है, 7 बजे से 12 बजे तक यूनिट 2 को भी चालू किया है और यूनिट 1 तो चालू है ही, राइट? इट इज रनिंग. आफ्टर दैट 2 to 5 आपका यूनिट 3 को शुरू होने के लिए लगेगा. तो यूनिट 1 एंड यूनिट 2 आर रनिंग और 1 एंड 2 के बीच में ओनली यूनिट 1 इज ऑपरेटिंग बिकॉज देयर इज अ वैली. इसे पीक होता है, पीक मतलब हाईएस्ट पॉइंट और वैली मतलब लोअर साइड लोएस्ट पॉइंट. तो 12 और 2 के बीच में देयर इज अ वैली. सो ओनली यूनिट 1 इज वर्किंग एट दैट टाइम. यूनिट 2 इज ऑल्सो स्टॉप. स्टॉप करने का मतलब यही है कि वहां पे आपको बेनिफिट होने वाला है उसको स्टॉप करके. कभी कभी पैसा बचाना ही पैसा खर्च मतलब क्या बोलते हैं उसको खर्च ना करना भी एक तरह से आपका इनकम होता है. तो उसी तरह से यहाँ पे डिमांड ही नहीं है तो प्रोडक्शन करके कुछ फायदा नहीं है. तो मशीन को बंद रखेंगे तो उसको बेनिफिट होने वाला है. इतना समझ में आया एवरीवन? आगे बढ़ते हैं. नाउ हाउ वी आर गोइंग टू सिलेक्ट द यूनिट. अभी ये तो एक क्राइटेरिया समझ में आ गया. दूसरा क्राइटेरिया क्या है वो देखते हैं.
the number and sizes of the units should be selected that they are approximately fit the annual load curve of the station. ये daily load curve तो ठीक है, समझ में आता है. Annual load curve जो है उसमें भी वो fit बैठना चाहिए. Say for example दीपावली आ गई और दीपावली के समय पे load condition ऐसी है कि हमारा तीनों units चालू है फिर भी the demand is more than our supply. तो ये सारी चीजें हमें ध्यान में रखनी है. Next we have the unit should be have preferably different capacity to meet the load requirement. Although use of the identical units, like we have seen 150 unit, 150 megawatt का एक unit, 150 megawatt का दूसरा unit. तो ऐसा करेंगे तो नहीं जमेगा. तो it should be mostly combination. Okay, combination करना है. Then the capacity of the plant should be 15-20% more than the maximum demand, so that future load can be possible. फ्यूचर लोड डिमांड जो है वो पॉसिबल हो सकता है ओनली इफ वी हैव द 10-15-20% एक्स्ट्रा कैपेसिटी ऑफ द मैक्सिमम डिमांड. नेक्स्ट इज दैट देयर शुड बी अ स्पेयर जनरेटिंग यूनिट सो दैट वी कैन हैव अ ओवरऑलिंग और आउटेज ऑन अ यूनिट्स. ओके, दैट इज अ वन थिंग. सेकेंड थिंग इज दैट वेन एवर देर इज एनी ट्रिप और एनी फेल्यूर ऑफ अ यूनिट हैपन्स एंड द यूनिट विल टेक प्लेस टेक द चार्ज and the supply will be smoothened. Okay, तो इसके लिए ये भी सारी चीजें safety factors, ये सारी चीजें ध्यान में रखनी है when you are selecting the size and the amount of that power of that particular unit. Okay, आगे बढ़ते हैं. ऐसा नहीं कि हमें मिला 110 megawatt का तो हमने लगा दिया, ऐसा नहीं होता है. That is a calculation which is being done. Okay, आगे बढ़ते हैं. The tendency to select a larger number of units of a smaller capacity in order to fit the load curve very accurately should be avoided because investment cost per kilowatt of a capacity increases as the size of the units decreases. Very true. आपको boiler भी उतनी size का लगने वाला है, आपको alternator, turbine arrangement वो भी उतनी size का लगने वाला है. तो ये सारी चीजें अगर constant है, तो why you are going to have a smaller number of capacity and more number of units. मतलब ज्यादा units, 50-50 के 10 unit लगा दिए तो भी 500 megawatt हो जाएगा, 100 megawatt के 5 unit लगाएंगे तो भी 500 megawatt हो जाएगा, और 200 का एक और 250-250 के दो लगाएंगे तो भी 500 megawatt हो जाएगा, या 400 का एक और 100 का एक अगर करेंगे तो भी ये होने वाला है. So what I suggest you, you write down these points in your notebook right now. Rohan sir, hello. Rohan sir, hello. Hello students. Sorry for that you are waiting. There is something going on in the institute that we need to address. So okay, am I audible now, everyone? Hello. Yes sir, audible. Okay. Sorry for the delay. And let's move ahead. That first point we are going to see now is, as you are seeing the screen, base load and peak load power station, what exactly the base load plant is. Then when we talk about the load curve, where the load is varying in nature, if we calculate the all the time 24 hours, what exactly the amount of load is available 24 by 7, or you can say 24 hours continuous load kitne megawatt ka hai, wo agar hum calculate karte hai, and then a plant or a unit is generating electricity to provide only that much amount of load throughout the day, then we call that plant as a base load plant, and that load which is there, you can see here in the graph, is considered as a base load. Whereas when beyond the base load condition, if the value of amount of that power being consumed is increasing, then we call it as a peak load. And the plant which is providing that peak load is give you an the efficiency, better efficiency, if we are using the peak load plants for shorter duration of time as per the load requirement. So instead of having a plant running of 40 megawatt capacity, like you can see here, there is a 40 megawatt is the highest peak, right? Can you see that? Just type yes in the chat box. And then instead of having a one single unit of 40 megawatt, we have a 20 megawatt unit which is running continuously, and 20 megawatt units for the peak load. Like that it is working. So I hope you got this point, base load and peak load. Okay, perfect. Aage badhte hain. Now how we are going to meet
the load. So there is a chances that we have different types of power stations, right? What do you mean by different different power stations? Like you have thermal power station, you have hydro power station, you have a nuclear power station, right? So when we are doing an example of say Tata Power, how many of you know the company Tata Power? So earlier in 1910, this company was having a hydropower station. So after hydropower station, they started their thermal power station also in some 1956 around. Yes, 56 K around. So वो दोनों का जो combination हुआ hydro and thermal, तो sometimes hydropower station needs less amount of time to start the station, whereas thermal power plant required 6 to 8 hours of starting time. So we cannot use a thermal power plant continuously. Okay, like we cannot use it for say 2 hours in a day or 3 hours in a day. We cannot do that. But in hydro plant, it is possible. So in hydro plant, what happened is basically the peak load plant and this base load plant is identified as per the shape and size. But for the hydro plant, we have a limitation of availability of the water, right? Availability of the water in the reservoir. So that time, what we are going to do is whenever there is a rainy season or a high flow day, we are using hydro as a base load plant. And when there is a low flow day like summer days, we use steam plant or a thermal plant as a base load plant, and hydro is only for the peak load. So that's how you are saving on the water as well as you are giving the best performance, best the pattern of using hydro as well as thermal power plant. Okay, यहाँ तक समझ में आया सबको? Okay, आगे बढ़ते हैं. Now this point, interconnected grid system, is from the next chapter, last chapter. उसमें हमें ये पढ़ना है. But before going to that, I want to show you something. We need to do the calculation for this. Okay, base load and peak load plants and runoff river plant and reservoir based plant. What is the best way to utilize the combination of the hydro as well as thermal plant? Okay. Okay. So now we are going to the next part, that is called as a So the combination of hydro and thermal, what we are discussing, is under the hydrothermal coordination, and the graphs which you have seen, those will be helpful for understanding the concept. Okay. Now next is energy conservation in power sector, that we will see later on in the chapter number 10, or mostly in chapter number 9 also we are going to see, where we have demand side and supply side management concept. Okay. Now we are going to see the cost of power generation. Cost of power generation is again a very lucrative term, because you can see in when we are talking about this thermal power plants and hydropower plants or nuclear power plant, the amount of energy which is being generated and sold to the customers is tremendous. And if a single penny is being saved, it will be like from lakhs of people. If we are saving a 1 rupee, and then it will be a very huge amount. So what are the different costs which are involved in the generation process, that we are going to see. How to calculate these costs, what are the different factors which are associated with this, and how we can actually calculate the expenses which are happening on our plant. So that plant can be any type, like a hydro plant also or a thermal plant also. Plant ka type hame usse kuch lena dena nahi hai, but what are the costs which are involved there. Okay, so agar hum baat karenge cost to involved hai, aur usme first category aapko dikh raha hai, that is a fixed cost. Okay, fixed cost. But before going to the fixed cost and that category, I want to ask you one question. आपके एक अंदाज से मुझे बताओ कि एक आपका 1 मेगावाट का पावर प्लांट है, सो 1 मेगावाट के पावर प्लांट के लिए आपको कितना खर्चा लग सकता है? टेल मी इन द चैट बॉक्स. 1 मेगावाट का प्लांट है, कितना कॉस्टिंग आएगा? यू कैन गिव एनी रफ आइडिया, गेस, रैंडम गेस. एनीवन जस्ट अनम्यूट एंड टेल मी आल्सो. हेलो, एम आई ऑडिबल?
Then give the answer. ₹60 crore, ₹6 to 7 crore, ₹300 crore, ₹30 crore, ₹25 crore. Okay, whatever the amount is not important. Your participation is important. So just imagine the 1 megawatt plant is approximately costing you say 5 crore, okay, or 10 crore, say for example. And now you want to install a plant for 500 megawatt or 100 megawatt. What is going to happen with that huge amount of money? That you need that amount either from your pocket or from the loan or from some agency or from some government, the money is being put there. So when you get a money for your project, it immediately becomes the loan, right? And when it becomes the loan, what is the next? लोन के साथ क्या आता है? एनीवन? स्पॉन्सर नहीं आता है, इंटरेस्ट. इंटरेस्ट, यस. लोन के साथ आता है इंटरेस्ट. तो आपने 500 करोड़ का प्लांट लगाया, आपने ना जमीन लिया है, ना आपने मशीन लिया है, ना आपने ट्रांसमिशन लाइन के टावर लगाए हैं, ना आपने ऑफिस लिया है, ना आपने कस्टमर बनाए हैं. उसके बावजूद भी इंटरेस्ट आपको पे करते रहना पड़ेगा. आर यू विथ मी? ये समझ में आया आपको? आपको इंटरेस्ट पे करते रहना पड़ेगा स्टडी एट द डे वन से, स्टार्टिंग ऑफ द डे वन. तो उससे क्या होगा, डे वन से आप जब इंटरेस्ट पे करेंगे तो आपको उस इंटरेस्ट को भी आपके टैरिफ में, आपके इलेक्ट्रिसिटी के कॉस्ट में ऐड करना होगा. देन ओनली यू आर एबल टू टेक आउट दैट मनी एंड पे द इंटरेस्ट. ओके, तो अभी हमें देखना है कि ऐसे कौन से एक्सपेंसेस है जो हिडन है. दीज आर द हिडन एक्सपेंसेस. ओके, सो लेट सी व्हाट आर द हिडन एक्सपेंसेस. अच्छा, मेरा ये स्लाइड शेयरिंग चालू है ना. नो, फर्स्ट इज इंटरेस्ट. राइट डाउन इंटरेस्ट इन योर नोटबुक. द कॉस्ट ऑफ यूज ऑफ मनी इज नोन एज इंटरेस्ट. द कॉस्ट ऑफ यूज ऑफ मनी मतलब क्या? पैसे यूज करने को दिए आपको किसी ने तो उसको जो कॉस्ट लगेगा दैट इज कंसिडर्ड एज इंटरेस्ट. Then second is when a power station company is requiring huge capital and that money is being borrowed by the bank or any other institute, financial institute, then yes, we required that particular amount in some years of debt, and that is where we need to calculate the interest for the construction period, then installation period, then you are when you are working with that company for marketing and getting acquiring a new customers, labor charges, yes, plant maintenance, ये सारी चीजें हैं, वो भी आगे आगे देखते हैं. Second is depreciation. Now what do you mean by that depreciation? These are the hidden things. Depreciation का मतलब ये होता है कि आज आपने plant 500 करोड़ का लगा दिया, okay? You have invested 500 crores to creating this particular what you can say, this particular 500 करोड़ का आपने प्लांट लगा दिया. नाउ व्हाट हैपन व्हेन यू आर आफ्टर 20 इयर्स यू वांट टू सेल दैट प्लांट. मतलब जैसे अभी आप एक नया बाइक लेते हो तो अभी तो बाइक का कीमत बहुत बढ़ गया है, पहले थोड़ा कम था, अभी तो 1.5 लाख का सीधा कॉस्टिंग आ रहा है आपको बाइक का, या 1.5 लाख या फिर एटलीस्ट 1,20,000 के आसपास कॉस्ट आ रहा है बाइक का. तो अगर उसको आप बेचने जाएंगे, इफ यू आर गोइंग टू सेल दैट बाइक जब 5-6 साल बाद, तो क्या उसको 1 लाख वापस कोई देगा? डेफिनेटली द आंसर इज नो, क्योंकि वो बाइक का जो वैल्यू है वो क्या हो जाएगा? कम हो जाएगा. और वो जो कम होने वाला वैल्यू है उसको कहते हैं डिप्रिसिएशन. द डिक्रीज इन द वैल्यू ऑफ द पावर प्लांट इक्विपमेंट एंड बिल्डिंग ड्यू टू द कॉन्स्टेंट यूज is known as depreciation. Okay, now we need to calculate that depreciation from year on year and from the years when the plant is not being constructed, also when the plant is being used rigorously. So plant ka life dekhna hai hame, which is mostly 50 to 60 years, ranging from 50 to 60 years, and the capital which is involved there, say for example 500 crores each year, how many percentage depreciation you need to evaluate. तो ये कैसे करते हैं? इसका कुछ methods रहता है, straight line method रहता है, sinking point method रहता है, और इसका एक और definition भी है कि अगर आपको 50 साल बाद पता है कि मेरा जो plant है उसका value कम होने वाला है,
तो आप उसको अगर समझो 50 साल बाद नया प्लांट बनाने की कोशिश करेंगे, नया प्लांट इंस्टॉल करने की कोशिश करेंगे, तो उस समय पे आपको कितना खर्चा आएगा, ओके, दैट इज व्हाट इज कंसिडर्ड एज अ डिप्रिसिएशन, ओके, इतना समझ में आया? तो राइट डाउन दीज टू डेफिनेशंस इन योर नोटबुक, जो आपकी स्क्रीन पे आपको दिख रहा है उसमें से लिख लीजिए. ओके, परफेक्ट. सो आगे बढ़ते हैं विद द कॉस्ट. नाउ एग्जैक्टली व्हाट कॉस्ट वी आर लुकिंग फॉर, कौन सा कॉस्ट है? फिक्स्ड कॉस्ट. फिक्स्ड कॉस्ट का मीनिंग है द कॉस्ट विच इज like including, you know, independent of whatever the electricity you generate or whether your plant is working or not, whatever you do, that fixed cost is having no any interest related with that. But what exactly it includes? It includes the salary of the management. Management ka jo salary hai wo isme include hota hai. Annual expenditure on overall organization and also like capital investment on the land. So interest, jo interest amount hota hai, that is also come under the fixed category. Wo kharcha aapko karna hi hai. Okay, then we have semi-fixed cost. Semi-fixed cost is dependent on the maximum demand and but it is not related with the unit generated. Now what do you mean by that? Maximum demand ka matlab hai ki hamare power plant ki actual size kitni hogi, kitna bada hamara plant hoga, whether it is 100 मेगावाट प्लांट और वेदर इट इज 500 मेगावाट प्लांट, कितने कैपेसिटी का प्लांट हमें इंस्टॉल करना है. जैसे ही हम सोचेंगे कि हमें 500 मेगावाट का इंस्टॉल करना है तो हमें उसका कॉस्ट जो है वो ज्यादा देना पड़ेगा. अगर हम कंसीडर करते हैं कि हमें सिर्फ 100 मेगावाट का प्लांट इंस्टॉल करना है तो उसका कॉस्ट कम रहेगा. सो दिस सेमी फिक्स्ड कॉस्ट इज डिपेंडेंट ऑन द मैक्सिमम डिमांड and it is independent of the units generated. कितने units generate हुए हैं उससे हमें कोई लेना देना नहीं है. Only thing is that we are going to see कि हमें ये plant कितने maximum output दे सकता है. Okay, perfect. So moving ahead with this, next is you are running. अच्छा, इसमें क्या क्या include होता है वो देखते हैं. Tax जो है, tax इसमें include होता है. The capital investment of building and equipment इसमें involved होता है. जैसे मैंने बताया कि as per the capacity आपके cost जो है वो change हो जाते हैं. Then we have maximum demand on the power station, कितना है उस पर depend होता है. Power station पे जितना demand है उसको किस तरह से वो handle करने वाला है, उसके लिए क्या क्या management staff लगेगा, कौन से clerical staff लगेगा calculations के लिए वगैरह, distribution के लिए, ये सारी चीजें इसमें आ जाती है जो डिपेंड है आपके प्लांट साइज पे. अगर आपका 500 का प्लांट है, 500 मेगावाट का प्लांट है तो कुछ अलग तरीके से होगा, और अगर आपका 1000 मेगावाट का प्लांट है तो इसका जो व्हाट यू कैन से इसका जो कैलकुलेशन है वो थोड़ा अलग तरीके से होगा. इतना ही डिफरेंस है. ओके, देन वी हैव रनिंग कॉस्ट. रनिंग कॉस्ट इज वेरी सिंपल. अगर हमें इलेक्ट्रिसिटी जनरेट करना है, हमारे प्लांट को रनिंग कंडीशन में रखना है, तो what we need to do, we need to burn the coal. Okay, coal को burn करना होगा, और coal को जब हम burn करेंगे तो उस समय पे we need like you know this coal needs to be purchased, needs to be stored, needs to be burned, and whatever amount of ash is generated that we need to dump somewhere. तो ये सारी चीजें जो है ये करने के लिए we require running cost. Apart from that cost of fuel, we need maintenance cost, we need the labor cost, we need the salary of the operating staff, we need the cost of a consultant and an expert who is giving you the value for running your plant smoothly. Okay, so I hope yahan tak sabko clear hai, right? Aage badhte hain. How the tariff is basically calculated and cost of generation is involved. Okay, cost of generation is involved in that tariff. तो कैसे इसको हम calculate करते हैं, उसके कुछ forms हैं, वो हमें देखने हैं. Before going to that second point, depreciation वाला जो part है, उसको शुरू करने के लिए we need this particular 8.3 to be covered. तो 8.3 पहले कवर करते हैं और उसके बाद हम लोग 8.2 देखेंगे. ठीक है, तो लेट्स सी
कि ये कॉस्ट ऑफ इलेक्ट्रिकल एनर्जी हम किस तरह से कैलकुलेट करते हैं, उसमें क्या क्या इंक्लूड होता है। तो सबसे पहला है थ्री पार्ट फॉर्म। थ्री पार्ट काफी सिंपल है कि जिसमें हम फिक्स कॉस्ट को कंसिडर करेंगे, सेमी फिक्स कॉस्ट को कंसिडर करेंगे और रनिंग कॉस्ट को कंसिडर करेंगे। ओके, वेरी सिंपल, ए बी एंड सी। व्हाट डू यू मीन बाय ए, व्हाट डू यू मीन बाय बी एंड व्हाट डू यू मीन बाय सी। ए स्टैंड्स फॉर द फिक्स वैल्यू ऑफ द कॉस्ट पर यूनिट ऑफ इलेक्ट्रिसिटी। तो पर यूनिट ऑफ इलेक्ट्रिसिटी का मतलब क्या है, वन किलोवाट आवर अगर कंजम्पशन हुआ है तो हमें, तो क्या होगा, फिक्स कॉस्ट जो है, सेमी फिक्स कॉस्ट जो है, ये आपको वहां पे ऐड करना होगा। ओके, वॉट एवर, पर यूनिट ऑफ इलेक्ट्रिसिटी जनरेटेड, इतना ध्यान में रख के चलो। ठीक है, आगे है आपका BKW+BKW। कैन यू सी दैट, मुझे यहाँ पे सिलेक्ट करने को नहीं आ रहा है। हाँ, आ गया। ओके, कैन यू सी दैट नाउ, RS इन ब्रैकेट 1+BKW+CKWH। तो मेगावाट आपका मैक्सिमम डिमांड कितना है, उसके अकॉर्डिंग आप वो वैल्यू को B के साथ मल्टीप्लाई करेंगे एंड C इज लाइक हाउ मेनी किलोवाट आवर्स ऑफ इलेक्ट्रिसिटी यूनिट्स आर बीइंग कंज्यूम। तो ए बी सी का वैल्यू यहाँ पे दिया है। ए इज नथिंग बट एनुअल फिक्स्ड कॉस्ट इंडिपेंडेंट ऑफ द मैक्सिमम डिमांड एंड एनर्जी आउटपुट एंड इट विल बी ऑलवेज सेम फॉर थ्रू आउट द सेक्शन, कि आप ज्यादा इलेक्ट्रिसिटी यूज करो या कम इलेक्ट्रिसिटी यूज करो, वो वैल्यू हमेशा सेम ही रहेगा। सेकेंड है आपका कॉन्स्टेंट, विच इज मल्टीप्लाइड बाय मैक्सिमम किलोवाट डिमांड और मैक्सिमम डिमांड ऑन दैट पर्टिकुलर स्टेशन। सो इट इज अ एनुअल सेमी फिक्स्ड कॉस्ट। ओके, ये भी इंपॉर्टेंट पॉइंट है। एंड देन वी हैव अ कॉन्स्टेंट वैल्यू ऑफ दैट पर्टिकुलर अमाउंट वैल्यू फॉर नंबर ऑफ यूनिट्स जनरेटेड। तो ए बी एंड सी का जो वैल्यू है वो हमें हमारे न्यूमेरिकल में दिया रहता है। ओके, न्यूमेरिकल में वो वैल्यू देते हैं, उसको हमें एक्सट्रैक्ट करना है, उसको हमें मैक्सिमम डिमांड और नंबर ऑफ यूनिट जनरेटेड कैलकुलेट करके उसे मल्टीप्लाई करना है एंड देन। ओके, सो गिव मी अ मोमेंट। देन ये एक काफी आसान तरीका है कैलकुलेट करने का। सेकेंड जो है वो है टू पार्ट फॉर्म। इन द टू पार्ट फॉर्म व्हाट हैपन दैट वी आर नॉट हैविंग द अमाउंट विच इज अ फिक्स्ड अमाउंट सेपरेटेड फ्रॉम योर रनिंग कॉस्ट एंड आवर सेमी फिक्स्ड कॉस्ट। देन वी नीड टू ऐड दैट एज पर द मैक्सिमम डिमांड विच इज प्रोवाइडेड बाय द कैलकुलेशंस ऑफ यू नो प्रीवियस डेटा एंड देन वी नीड टू आइडेंटिफाई व्हाट विल बी द कॉस्ट फॉर आवर यूनिट्स जनरेटेड and that too for our annual running cost. Annual running cost क्या है आपका, उसके साथ उसको हम compare करेंगे। Okay, let's see. In this case, I will share this particular part only so that will be a थोड़ा zoom हो जाएगा आपके। Okay. तो देखिए यहाँ पर you can see it is sometimes convenient to give an annual cost of energy in two parts like maximum demand and energy being consumed and that cost will be simply A multiplied by the maximum demand and plus B multiplied by the kilowatt hour. And now ye jo value milegi aapko, this is for the overall time frame, like 1 year ke liye itna value aapko milega. Now you need to divide that with the hours. For a 1 year, how many hours you know, you divide that and accordingly that you get the value of kilowatt hour for one energy unit. Okay? Kaise karte hai? A is a constant which when multiplied by the maximum मैक्सिमम किलोवाट डिमांड ऑन द स्टेशन गिव्स द एनुअल कॉस्ट ऑफ द फर्स्ट पार्ट। तो ये फर्स्ट पार्ट आपका क्लियर हो गया, मैक्सिमम डिमांड के साथ मल्टीप्लाई करो उसको, आपको फर्स्ट पार्ट मिल जाएगा। सेकेंड इज दैट इट इज अगेन अ कॉन्स्टेंट व्हेन वी आर मल्टीप्लाइंग इट विद द एनुअल केडब्ल्यूएच जनरेटेड। तो पूरे साल में कितने इलेक्ट्रिकल यूनिट जनरेट किए आपके प्लांट ने, उसके अकॉर्डिंग आपको उसको क्या करना है, मल्टीप्लाई करना है। तो इतना सिंपल है ये and that's how we are able to calculate the cost of electricity. So, इसका numerical एक देखते हैं हम लोग before going to the straight line depreciation calculation and diminishing value or a sinking fund method क्या होता है वो भी देखते हैं। ठीक है, before that I want sinking fund के पहले numericals है, अभी है generating station। yes, now you write down this numerical in your notebook, very simple।
A generating station has a maximum demand of 50 megawatt. 50,000 kilowatt का मतलब क्या है? 50 megawatt. Okay? Calculate the cost of per unit generated from the following data. Capital cost दिया है 95 multiply by 10 to the power 6. Annual cost of fuel and oil 9 multiply by 10 to the power 6. Annual load factor भी दिया है. Tax, wages, salary भी दिया है 7.5 multiply by 10 to the power 6. Interest and depreciation is 12%. So first of all, हमें जो kilowatt या फिर जो हमारा megawatt का capacity दिया है, उससे हमें पता करना है कि exactly कितने electrical units यहाँ पे generate हुए हैं. तो maximum demand है आपका 50 megawatt का और load factor है आपका 40%, मतलब 0.4. तो 40% ही आपका प्लांट जो है वो काम में आया है. तो अगर आप 100 यूनिट बनाते थे तो उसमें से सिर्फ 40 ही आप बेच पाए, ऐसा इसका मीनिंग है. ये समझ में आया? या आप मैक्सिमम 100 बना सकते थे बट आपको सिर्फ 40 का ही आप ये कर पाए. ओके, तो यहाँ पर देखते हैं 50,000 मल्टीप्लाई बाय 0.4 एंड मल्टीप्लाई बाय द आवर्स, ये कैलकुलेशन किया गया. Then we get the value of units generated. Now we are looking for what is the cost of this annual fixed cost. So interest and depreciation cost हमें add करना है. तो interest हमें पता है 12%. 12% capital cost. 12% of capital cost कहाँ पे दिया है? आपको numerical में दिया है. कितना? 95 multiply by 10 to the power 6. उसका 12% निकालो. यहाँ पे मिल गया हमें 11.4 multiply by 10 to the power 6. Now, this is the annual fixed charge. कि इतना interest तो हमें pay करना ही है. But there should be some annual running charges. Annual running charges क्या है? Like fuel cost है, tax है, and wages मतलब लोगों का salary. तो ये सारी चीजें जो है वो आएंगे आपके running cost में, जो कि यहाँ पे दिया गया है 7.5 and 9. तो उसको add करो, it becomes 16.5 10 to the power 6. ओके, तो इसको ऐड करना है अभी. इसको फिक्स कॉस्ट को और फिक्स चार्जेस को एंड रनिंग चार्जेस को 11.4 प्लस योर 17.52. ओके, ये है आपका यूनिट जनरेटेड. इसको हमें डिवाइड भी करना है, इससे डिवाइड करना है. ओके, और एनुअल फिक्स कॉस्ट जो है वो है आपका 11.4 एंड 16.5. तो ये दोनों को ऐड करेंगे हम तो हमें मिलेगा टोटल एनुअल चार्जेस 27.9 मल्टीप्लाई बाय 10 टू द पावर 6. कॉस्ट पर यूनिट, कैसा कॉस्ट पर यूनिट कैसे निकालने का? नंबर ऑफ यूनिट पता है, कितना खर्चा आया वो पता है, डिवाइड करो टोटल खर्चा डिवाइडेड बाय यूनिट्स. तो पर यूनिट 16 पैसे हमें कॉस्ट आ रहा है. इट इज नॉट अ सेलिंग प्राइस. डियर स्टूडेंट्स, इट इज वेरी मच इंपॉर्टेंट टू नो दैट व्हाट एवर द बुक इज बीइंग रिटन इन सम 10, 15 और 20 इयर्स बैक, तो ये उस समय के रेट है. अभी इसका रेट भी बढ़ गया है, 16 पैसे में अभी कुछ बनता नहीं है, ज्यादा लगते हैं. और इवन द सोलर इज हैविंग अ ट्रिमेंडस हाई कॉस्ट ऑफ 32-35 यू नो पैसा. तो सबसे कम में हम अगर बात करेंगे तो, एंड देयर आर मेनी अदर फैक्टर्स व्हिच आर एसोसिएटेड विद इट. तो आगे बढ़ते हैं. तो किसने कब चालू किया, उसको उस समय पे कितना इंटरेस्ट पे लोन मिला, फंडिंग कैसे मिला, ये सारी चीजें जो है वो यहाँ पे मैटर करती है. तो ये इसका एक स्क्रीनशॉट आप लेके रखिए, आपको ये इसको याद से लिखना है. ठीक है, ये न्यूमेरिकल आपके लिए इम्पोर्टेंट है काफी समझने के लिए. अभी हम लोग देखते हैं लास्ट पॉइंट, दैट इज डिप्रिसिएशन कैलकुलेट कैसे करना है. अभी तक इसमें किसी को कुछ डाउट है? अगर है तो बताइए, अनम्यूट करके. ओके, डन. स्क्रीनशॉट ले लिया आपने, किसी को कोई डाउट नहीं है, आगे बढ़ते हैं. नाउ व्हाट डू यू मीन बाय दीज मेथड्स? सो देयर इज अ रिडक्शन इन द वैल्यू ऑफ अ इक्विपमेंट. इक्विपमेंट के वैल्यू में रिडक्शन होने वाला है. नया चीज आपने लिया, बाद में जब भंगार में जाएगा तो उसका कीमत काफी कम हो जाएगा. कैसे कम होगा, क्या होगा वो देखते हैं अभी. देन उसमें क्या मेथड्स है, सबसे पहले वो देखते हैं. एवरी ईयर ड्यू टू डिप्रिसिएशन, लाइक उसमें बर्निंग होगा, जलेगा वो, स्टीम बनेगा, रन होगा, बेयरिंग्स रहेगा वो खराब होएगा, बहुत सारा चीज है जिससे उसका वैल्यू जो है वो कम होने वाला है. एंड जब ये प्लांट का लाइफ स्पैन जो है वो खत्म होगा तो हमारे पास इतना अमाउंट बचना चाहिए जिससे हम नया प्लांट को रिप्लेस कर सके. ओके, सिंपल. स्ट्रेट लाइन मेथड क्या है वो देखना है.
डिमिशनिंग वैल्यू मेथड क्या है वो देखना है और सिंकिंग फंड वैल्यू क्या है, सिंकिंग फंड मेथड क्या है वो देखना है। ओके, तो स्ट्रेट लाइन मेथड देखते हैं, काफी सिंपल है ये मेथड। इन दिस मेथड अ कांस्टेंट डिप्रिसिएशन चार्ज इज मेड एवरी ईयर ऑन द बेसिस ऑफ टोटल डिप्रिसिएशन एंड द यूजफुल लाइफ ऑफ द प्रॉपर्टी। आपका जो प्लांट है वो प्लांट कितना साल तक चल सकता है, मे बी 30 ईयर और 40 ईयर और 50 ईयर और 20 ईयर, और हर एक साल को हम एक वैल्यू से हर बार कम करते जा रहे हैं। तो एट द एंड ऑफ द यूजफुल लाइफ, हमारे एंड ऑफ द यूजफुल लाइफ से ये प्लांट का स्क्रैप वैल्यू क्या रहेगा, ये हम अभी से डिसाइड करके रखते हैं और उसका हमें बहुत ज्यादा बेनिफिट भी होता है कैलकुलेशन में व्हेन वी आर कैलकुलेटिंग फॉर द टैक्स। ओके, लेट्स सी हाउ इट वर्क्स। फर्स्ट ऑफ ऑल टेक एग्जांपल, इन दिस मेथड अ कांस्टेंट डिप्रिसिएशन चार्ज इज मेड एवरी ईयर ऑन द बेसिस ऑफ टोटल डिप्रिसिएशन। ऑब्वियसली द एनुअल डिप्रिसिएशन चार्ज विल बी इक्वल टू द टोटल डिप्रिसिएशन डिवाइडेड बाय द यूजफुल लाइफ। And if the cost of the overall equipment is 1 lakh rupees, then its scrap value is 10,000 after 20 years. अगर ऐसा हमने consider किया, तो 1 lakh minus 10,000, मतलब कितना हुआ बच्चा, 90,000 का आपका value जो है, वो depreciate हो गया। But ये 90,000 का जो depreciation है, वो कितने साल में हुआ? तो ये हुआ आपके 20 years में, 20 साल में हुआ। तो 90,000 डिवाइडेड बाय 20, वो अगर कैलकुलेशन हम करते हैं तो जवाब आता है 4,500। इतने रुपीस आपका एवरी ईयर क्या हो रहा है, डिप्रिसिएशन हो रहा है, और उसको हम बोलते हैं स्ट्रेट लाइन मेथड ऑफ कैलकुलेटिंग द डिप्रिसिएशन। तो ये फॉर्मूला लिखना है आपको, पहले गिव अ हेडिंग स्ट्रेट लाइन मेथड, देन राइट डाउन दिस फॉर्मूला एंड दिस न्यूमेरिकल ऑल्सो। थोड़ा सा ही है, एक लाइन का है, आप लिख सकते हो, जैसे ही लिख के होगा टाइप डन इन द चैट बॉक्स। डन एवरीवन, परफेक्ट, आगे बढ़ते हैं। काफी सिंपल है। अगर इसको हम ग्राफिकली रिप्रेजेंट करना चाहेंगे, P इज द इनिशियल कॉस्ट ऑफ इक्विपमेंट, N इज द नंबर ऑफ इयर्स, लाइफ कितना है उसका, S इज अ स्क्रैप वैल्यू, स्क्रैप वैल्यू कितना है, एंड देन यूजफुल लाइफ खत्म होने के बाद कितना कॉस्ट उसका है, ये सारी चीजें जो है ये हम कंसिडर कर रहे हैं। इतना क्लियर है सबको, एवरीवन? आगे बढ़ते हैं। नाउ सेकंड इज अ डिमिशनिंग, डिमिशनिंग वैल्यू। अभी आपने देखा होगा स्ट्रेट लाइन मेथड में, जैसे कि पहला साल कीमत था 1 लाख रुपया, आफ्टर 20 ईयर्स इट बिकम 10,000। तो क्या वो ऑटोमेटिकली सीधा 20 ईयर पे 10,000 हो गया क्या उसका कॉस्ट? हेलो, सीधा 20 ईयर के बाद उसका कॉस्ट 10,000 हो गया क्या? नहीं, एवरी ईयर इट इज रिड्यूसिंग इट्स वैल्यू, बराबर। अगर उसका वैल्यू रिड्यूस हो रहा है तो उसका डिप्रिसिएशन वैल्यू भी रिड्यूस होना चाहिए, तो उसको बोलते हैं डिमिशनिंग वैल्यू मेथड। इसका मतलब है कि अगर डिप्रिसिएशन चार्जेस हर साल फिक्स रेट पे हम कैलकुलेट कर रहे हैं, तो डिप्रिसिएशन रेट जो है चेंज होने का, दैट इज आल्सो चेंजिंग। इट मींस अगर पहले साल इफ एनुअल रेट ऑफ डिप्रिसिएशन इज 10%, देन डिप्रिसिएशन चार्ज फॉर द फर्स्ट ईयर विल बी 0.1 मल्टीप्लाई बाय 10,000, मतलब सिर्फ 1,000। तो एक साल में कितना हुआ, पहले साल में सिर्फ 1,000 रुपया ही डिप्रिसिएट हुआ। ऐसा करते करते एट द एंड ऑफ द 20 इयर्स हम ये वैल्यू को काफी कम कर सकते हैं और उससे हमें बेनिफिट मिल सकता है। क्यों? क्योंकि P इज योर कैपिटल कॉस्ट, N इज अ नंबर ऑफ यूनिट, S इज अ स्क्रैप वैल्यू, बट हियर वी हैव द X एंड PX स्टैंड्स फॉर द डिप्रिसिएशन। तो अगर पहला साल आपने डिप्रिसिएशन कंसिडर किया तो उस कॉस्ट को आपको ओरिजिनल कॉस्ट से उसको माइनस करना पड़ेगा। से फॉर एग्जाम्पल, आपने अभी 1 लाख का गाड़ी लिया और वो जो गाड़ी है वो आफ्टर 5 इयर्स उसका वैल्यू समझो 30,000 है। तो 30,000 होने के लिए क्या वो एक दिन में ही 30,000 हुआ क्या, मतलब एक ईयर में ही हुआ क्या? नहीं, इट टेक 5 इयर्स। बट पहले साल में वो 1 लाख का गाड़ी है आपका, वो शायद 70,000 का हुआ होगा या 80,000 का हुआ होगा, लाइक दैट। तो उससे बोलते हैं डिमिशनिंग वैल्यू, मतलब उसकी वैल्यू धीरे धीरे कम हो जाती है और उसके अकॉर्डिंग आपका जो कैलकुलेशन है वो यहाँ पर किया जाता है। तो ये जो वैल्यू है, डिमिनिश्ड वैल्यू माइनस एनुअल डिप्रिसिएशन। तो पहले क्या था, पहले नॉर्मल था
जो आपका टोटल डिप्रिसिएशन है उसको डिवाइड करो यूजफुल लाइफ से। यहाँ पे क्या है, आपका डिमिनिशिंग वैल्यू वाला है उसको आपको डिवाइड करना पड़ेगा, उसको माइनस करना पड़ेगा, एंड देन यू विल बी गेटिंग द दिस पर्टिकुलर आउटपुट। ओके, यहाँ तक समझ में आया आपको? परफेक्ट परफेक्ट। नेक्स्ट इज सिंकिंग फंड। सिंकिंग फंड का फंडा थोड़ा अलग है। इनिशियल वैल्यू ऑफ इक्विपमेंट, स्कैप वैल्यू एंड एनुअल रेट ऑफ इंटरेस्ट विच वी आर प्रोवाइडिंग। ओके, अभी एनुअल रेट ऑफ इंटरेस्ट कैसे चेंज होगा, दैट इज अगेन अ बिग स्टोरी। बिग स्टोरी कटिंग इट शॉर्ट, आप ऐसा समझो कि फिक्स्ड डिप्रिसिएशन चार्ज हम लोग हर साल तो दे रहे हैं, बट जो उसका इंटरेस्ट कंपाउंड है, दैट इंटरेस्ट कंपाउंड इज ऑल्सो कंसिडर्ड फॉर द डिप्रिसिएशन, एंड दैट्स वाई द कॉस्ट ऑफ रिप्लेसमेंट पी माइनस एस इज कंसिडर्ड। और वो कॉस्ट हम धीरे धीरे एड करते जा रहे हैं, डिपॉजिट करते जा रहे हैं, सो दैट एट द एंड ऑफ द सेशन या एंड ऑफ द दैट नंबर ऑफ ईयर्स आपके पास एक अमाउंट तैयार हो जाएगा आफ्टर 20 ईयर्स, जो आपका ये वैल्यू है आपका, उसका स्क्रैप का वैल्यू है, और स्क्रैप का वैल्यू और एनुअल डिप्रिसिएशन को कंसिडर करेंगे तो आपको ये दोनों वैल्यू एड करके पी प्लस, जैसे आपने यहाँ पे देखा पी माइनस एस, उतना आपको कॉस्ट जो है, कॉस्ट ऑफ रिप्लेसमेंट आप वहां पे सेव कर पाएंगे, और उसके ऊपर आपको इंटरेस्ट जो है वो भी वहां पे हम कंसिडर करने वाले हैं। ओके, सो आई होप यहाँ तक सबको समझ में आया, दैट इज चैप्टर 8। उसमें से एक पॉइंट रह गया है, इंपॉर्टेंस ऑफ हाई लोड फैक्टर। अभी हाई लोड फैक्टर के बारे में मैंने पहले भी आपको बताया कि हाई लोड फैक्टर मतलब क्या है, कि आपका प्लांट कितने कैपेसिटी पे रन कर रहा है, आपके प्लांट का जो कैपेसिटी है उसके अकॉर्डिंग आपको कितना यूनिट्स आप बेच पा रहे हैं। तो उसमें दो फैक्टर्स है, एक है फैक्टर आपका, आई विल शेयर दिस स्क्रीन ऑल्सो सो दैट यू कैन अंडरस्टैंड द इम्पोर्टेंस ऑफ हाई लोड फैक्टर, दैट रिड्यूसेस द कॉस्ट पर यूनिट जनरेटेड, क्योंकि आपके मशीन जो है वो ज्यादा कैपेसिटी के लिए बने हैं, और आप उसको ओवरऑल उसका जो वर्किंग है वो लिमिटेड अगर कर रहे हो, लोड कम है, मतलब आपकी कैपेसिटी है 100 बनाने की बट आप 100 बेच नहीं पा रहे हैं, तो अगर आप ज्यादा बेचेंगे उसका यूटिलाइजेशन ज्यादा होगा तो डेफिनेटली कॉस्ट जो है वो कम होगा। ओके, सिमिलरली रिड्यूस द वेरिएबल लोड प्रॉब्लम। वेरिएबल लोड के प्रॉब्लम्स क्या होते हैं, इन दिस प्रॉब्लम्स बेसिकली यू विल बी गेटिंग अ डैमेज टू द इक्विपमेंट, यू ऑल्सो गेट अ प्रॉब्लम रिलेटेड विद द फ्रीक्वेंसी वेरिएशन, ऑल्सो शट डाउन एंड रिपेयर एंड रेगुलेटिंग डिवाइसेस फेल होते हैं, और ये सारी चीजें जो है ये आप बचा सकते हैं, और ये बचाने के लिए आपको हाई लोड फैक्टर रखना बहुत जरूरी है। तो दिस इज व्हाई वी कैन से दैट इम्पोर्टेंस ऑफ हाई लोड फैक्टर इज देयर। फर्स्ट इम्पोर्टेंस ये है कि आपका जो कॉस्ट पर यूनिट जनरेटेड है वो कम हो जाता है, और सेकेंड जो है जो वेरिएबल लोड प्रॉब्लम्स जो होते हैं वो कम हो जाते हैं, एंड दैट्स व्हाट वी कैन से इम्पोर्टेंस ऑफ द हाई लोड फैक्टर। ओके, सो आई होप यहाँ तक सबको समझ में आया है। वी हैव डन विथ अवर चैप्टर नंबर 8 एज वेल एज द रिमेनिंग पोर्शन ऑफ चैप्टर नंबर 7, सो दैट नाउ इकोनॉमिक